हाय फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे एक ट्रक, सुपर ट्रक। ये ऑयल टैंकर है, ऑयल टैंकर ट्रक। और इसमें ये ओपन द डोर है, ये ओपन कर सकता है। और इसमें बैटरी डालना है, 3 बैटरी। इसमें पावर ऑन करना है, ये स्पीकर है। इसमें बम्प एंड गो एक्टिव इंजन है। 3 बैटरी यहाँ डालना है। और हम ओपन करके देखेंगे। ये है ट्रक, रेड कलर ट्रक। इसमें बड़ी चीज है, ये इस तरफ घूमेगा। और इसमें ऑयल डालना है। इसमें बैटरी डालना है, मैं बैटरी नहीं डाला। और इसमें ओपन करके चलाना है, ये ऑन करना है। ओके फ्रेंड्स, हम टुमारो देखेंगे। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट बताएं, शेयर कीजिए।